राजस्थान में जो कफ सिरप मौत की वजह बन गया, उसे बनाने वाली कंपनी है केसन फार्मा। केसन फार्मा जयपुर बेस्ड कंपनी है जिसके मालिक का नाम है वीरेंद्र कुमार गुप्ता। और बड़ी बात यह है कि केसन फार्मा पर पहले से ही नियमों के उल्लंघन के आरोप लगते आए हैं। 2023 में केसन फार्मा कंपनी एक प्रोडक्ट में मेंथॉल के कम इस्तेमाल की दोषी पाई गई थी। वहीं 2025 में भी केसन फार्मा पर ड्रग सेफ्टी कानूनों के उल्लंघन का वो दोषी पाया गया था। इसके साथ साथ केसन फार्मा क्वालिटी चेक के 40 पैमानों पर खरी नहीं उतरी, ये भी पाया गया। लेकिन गंभीर आरोप के बाद भी वही केसन फार्मा राजस्थान में मौत बांटती फिरी, वो भी सरकारी अस्पतालों में। लेकिन इसके बावजूद अभी तक ना तो केसन फार्मा और ना ही मेसर्स श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी के मालिक से कोई सवाल जवाब हुआ है और ना ही कंपनी के किसी दूसरे जिम्मेदार अधिकारी से। आप ये समझने की भूल कतई मत कर लीजिएगा कि इन कंपनियों से पूछताछ करने पर मिलावट की बीमारी खत्म हो जाएगी। पर मैं तो ये पूछने में बिल्कुल भी पीछे नहीं हटूंगी कि आखिर इन कंपनियों की दवाएं क्वालिटी चेक के हर पैमाने पर खरी हैं, उसे जांचने वाली एजेंसियां क्या कर रही हैं। हमारे देश में सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, जिसे CDSCO नाम की एक संस्था के नाम से जाना जाता है, जो स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत आता है। ये संगठन ही दवाइयों के निर्माण, बिक्री, आयात और वितरण के लिए मानक तय करता है और उन्हें मंजूरी भी देता है। और इस संस्थान को लीड करते हैं ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया, जिनकी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है पब्लिक हेल्थ की सेफगार्डिंग की। ये संस्थान ही तय करती है कि भारत में बिकने वाली दवाइयां और मेडिकल प्रोडक्ट्स सही हैं, सुरक्षित हैं। वो मापदंडों से जब निकलेंगे तभी वो मार्केट में आती हैं, ऐसी उम्मीद होती है। और बावजूद इसके देश में जहरीला कफ सिरप बिक रहे हैं। तो आखिर CDSCO और ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया की कुंभकर्ण की नींद कब टूटेगी? मैं पूछना चाहती हूं ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया से कि क्या दवाइयों में शुरुआती सर्टिफिकेट देना भर ही आपकी जिम्मेदारी है, या फिर बाजार में बिकने वाली किसी कंपनी की दवाइयां तय मानकों का उल्लंघन करें तो उसे रोकने की भी जिम्मेदारी आप निभाएंगे? ये सवाल मैं इसलिए पूछ रही हूं क्योंकि केंद्र सरकार ने 18 दिसंबर 2023 को एक स्पष्ट आदेश जारी किए थे। वो आदेश ये कहता है कि 4 साल से छोटे बच्चों को क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट और फिनाइलफ्राइन HCl, ये जिस दवाई में होगा, युक्त होगा कफ सिरप में, वो नहीं दिए जाएंगे। आदेश में यह भी अनिवार्य किया गया था कि ऐसी दवाओं पर आप लेबल लगाएंगे और चेतावनी लिखी जाएगी। लेकिन इस आदेश की पालना नहीं हुई। ना तो दवा कंपनी ने लेबल बदले और ना ही राज्य सरकारों ने इसे लागू कराने या जागरूकता फैलाने के लिए कोई कदम उठाया हो जो ठोस तरीके से आगे बढ़ा हो, जिससे अवेयरनेस हुई हो। और अगर ये सब हुआ होता तो आज मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक ये मातम नहीं पसरा होता। कफ सिरप से मासूमों की मौत किसी त्रासदी से कम नहीं है। ये स्वास्थ्य संकट भर नहीं है। ये वारदात बताती है कि हमारा सिस्टम ICU में पड़ा है।